हेलो साथियों, नमस्कार। तो चलिए आज आपके लिए हम एक अनबॉक्सिंग का वीडियो और लेके आए हैं। आज हमने एक यूएसबी पोर्ट मंगाई है अपने ओप्पो रेनो 6 के लिए, सी टाइप के लिए। उसमें क्या है, सी टाइप में लगा के आप कोई भी उसमें यूएसबी लगा सकते हो, कोई पेन ड्राइव लगा सकते हो और उसको यूज़ कर सकते हो। और यूएसबी जो है आपकी मल्टी फंक्शनल यूएसबी है। अभी आप देखोगे तो बहुत ही आपको अट्रैक्टिव लगने वाली है। एक्चुअली हमने ये मंगाई थी फ्लिपकार्ट से। ये है यूएसबी, तो अभी आपको दिखाऊंगा निकाल के मैं पूरी की पूरी, और उसको यूज़ करके भी दिखाएंगे आपको कैसी है कैसी नहीं है। ये बहुत ही अच्छी होने वाली है और इसका जो प्राइस है, प्राइस ही बहुत रिजनेबल प्राइस है इसका, ज़्यादा प्राइस भी नहीं है। ये आपकी 300-350 में मिल जाएगी। और चलिए तो फिर ओपन करते हैं बॉक्स को और देखते हैं क्या है इसके अंदर, क्या निकलता है। किधर से खुलेगा ये बॉक्स? ये हमने करा, ये तो ये देखो इधर से खुल गया ऐसे, ये। और इसके अंदर से निकल आई ये यूएसबी आ गई दोस्तों। ये गिर रही हाथों से, ये आप देख रहे हो। ये बहुत ही मल्टी फंक्शनल यूएसबी है और इसका नाम है बेस्टोर 4 पोर्ट टाइप सी हब। तो 4 पोर्ट इसमें है और सी टाइप में, ठीक है ना। और इसमें है कीबोर्ड, गेम पैड, माउस, सी टाइप यूएसबी। इसमें आप कीबोर्ड लगा सकते हो, गेम पैड लगा सकते हो, माउस लगा सकते हो, सी टाइप एक और यूएसबी भी लगा सकते हो, प्लस यूएसबी A3 भी आप लगा सकते हो। ये देखो यहाँ पे सारे फंक्शन मेंशन किए हुए दिख रहे हैं ना आपने, ये देखो। ये यहाँ पे दिख रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। एंड इसमें मैं आपको बता दूं, मल्टी फंक्शनल है, 4 पोर्ट है, मैंने आपको बता ही दिए। एंड इसमें आपके USB 2.0 अप टू 480 Mbps इसमें 3 पोर्ट हैं। और USB 3.0 5 Gbps की 1 पोर्ट है, जो फ्रंट वाली पोर्ट है। इसकी स्पीड है, ठीक है, 5 Gbps। तो ये इसकी स्पीड है। 3 USB आपको मिलते हैं, ठीक है। आपको 2 जिसमें 480 Mbps डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड है, एक USB मिलता है जिसमें आपको 5 Gbps डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड है, जो फ्रंट वाला USB इसमें होगा। चलिए इसको खोलते हैं और देखते हैं। इसके अंदर क्या क्या है आपका। ये निकल आया भाई साहब आपका USB। तो इसमें क्या कह रहा है, हेलो, योर फीडबैक इज वेरी इंपॉर्टेंट अस, प्लीज कॉन्टेक्ट फॉर सपोर्ट। ये देखो हेलो कह रहा है। ठीक है, और ये आ गई आपकी USB। वाह जी वाह, क्या बात क्या बात, बहुत धांसू USB है आपकी भाई साहब, मानना पड़ेगा। बहुत अच्छी USB, ये देखो। तो ये देखो इसमें 3 पोर्ट है ना, 1 पोर्ट, 2 पोर्ट, 3 पोर्ट। तो ये 480 Mbps के हैं और एक जो पोर्ट है 5 Gbps का पोर्ट है। ये 2.0 के हैं, 3.0 का पोर्ट है। और बहुत ही अच्छे अट्रैक्टिव देखो लग रही है। फ्लिपकार्ट से हमने मंगाई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यदि आप बाई करना चाहते हैं तो वहाँ से बाई कर सकते हैं। तो साथियों, हमें ज़रूर आप ये बताना कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, और इससे रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी है तो वो भी आप हमें बताना। एंड इसको चलो मैं आपको फ़ोन में लगा के भी दिखा देता हूँ एक बार, लेकिन फ़ोन में लगा के मैं दिखा नहीं पाऊँगा अभी। एक्चुअली मेरे पास एक ही फ़ोन है सी टाइप का, मैं उसी से वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो मैं आपको लगा के भी दिखा नहीं सकता हूँ। बाकी ये पोर्ट है, बहुत ही अच्छा है, मैंने पहले भी यूज किया हुआ है, तो आप इसको ले सकते हो, यूज़ कर सकते हो। और बहुत अट्रैक्टिव प्राइस में है, 300 के प्राइस में आपको मिलेगा नहीं। तो वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और
कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा अनबॉक्सिंग का वीडियो आपको कैसा लगा। ये देखो, आप कहीं पे लगाओगे तो बहुत अच्छा लगेगा। मिलते हैं हमारे अगले अनबॉक्सिंग की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।